बसमिल मैं वसीम अहमद बात कर रहा हूँ मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खरीय से होंगे सुबहाना तौल आपको हर बीमारी से महफूज़ रखे जैसा कि आप लोग भी फील कर रहे होंगे कि इस वक्त मेरी वॉइस भी इतनी क्लियर नहीं है ये सारा कुछ हो रहा है अभी वेदर इन्फेक्शन की वजह से तो मैंने सोचा क्यों ना क्योंकि हम इस पर एक छोटी सी वीडियो बना के आप लोगों से कुछ इन्फॉमेसन शेयर कर लें और ये जो आ, इन वेदर इन्फेक्शन है इसकी जो काज़ और हैं वो जो माहरी है वो, वो यही बताते हैं कि इसमें बहुत सी जो एक्टिविटीज़ हैं जो कि गाड़ियों का धुआं है फिर फैक्ट्रियों के केमिकल्स हैं या कुछ और आ, जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं उसकी वजह से ये जो है वेदर इन्फेक्शन होता है ये वेदर इन्फेक्शन जो है या वेदर में जो तब्दीली आ जाती है सडनली आज कल जो है ये स्मोक की वजह से बहुत से लोग इस बारी बीमारी में मुबतला है या इस इन्फेक्शन में है कि उनके गला ख़राब बुखार और कुछ और प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं तो ये देखें ये सिर्फ पाकिस्तान या सब कॉन्टीनेंट में ये नहीं है ये और भी बहुत से ममालक में होता है जैसा कि पिछले दिनों में कनाडा में भी ये इशू आया फिर अमेरिका में भी हुआ वहा, वहाँ पर क्या हुआ था कि कनाडा में जंगलात में आग लगी उसकी वजह से वहाँ पर ये स्मोक क्रिएट हुआ और उसमें वेदर इन्फेक्शन हो गया तो ये देखें जब इंडेक्स जो एयर इंडेक्स लेवल जो है वो एक नंबर से ऊपर जाता है तो फिर इसकी वजह से जो है प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाते हैं तो अभी यहाँ पे भी जो पाकिस्तान में भी यही प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है कि ये जो एयर इंडेक्स है उसकी जो पोल्यूशन है वो एक ख़ास मैार से या एक ख़ास हद से जो है बढ़ गई है तो उसकी वजह से जो है ये आम लोगों में बीमारी फैलना शुरू हो जाती है इन्फेक्शन होना शुरू हो जाता है दुनिया में ये सारी चीज़ें रूनुमा होती रहती हैं लेकिन हमें जो है एहत ए एहतियाती तदाबीर जो है वो ज़रूर करनी चाहिए प्रिकॉशंस जो है वो ज़रूरी है एज़ पर डॉक्टर्स जिस तरह डॉक्टर्स या माहरीन दें उस पर अमल ज़रूर करना चाहिए हमें स्मोक से बचना चाहिए घर में रहना चाहिए या फजूल हमें बाहर घूमने फिरने से एहतियात करनी चाहिए मास्क पहन लेना चाहिए ताकि ये जो वेदर इन्फेक्शन हैं इसे हम बच सकें इसके लिए बहुत अहम चीज़ है कि हमें अपना जो अम्यूनिटी सिस्टम है उसको बूस्ट करना चाहिए ऐसी हमें जो गज़ाएँ लेनी चाहिए ऐसी ग़ाएँ खानी चाहिए जिससे हमारा जो मुदाफती नज़ाम है वो बेहतर हो तो उसकी आप बहुत सी चीज़ें जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोगों के इनम है कि जो फास्ट फूड है उससे बचें तली हुई चीज़ों से बचें यह आपका निज़ाम जो अम्यूनिटी सिस्टम है उसको वीक करता है तो हमें ऑर्गेनिक फूड लेना चाहिए हम माशाला एक ऐसे ख़ते में हैं जहाँ पर अल्लाह तला का बहुत फजल है हमें बहुत सी नेचुरल चीज़ें मिल जाती हैं तो वो हमें खानी चाहिए फ़्रूट खाने चाहिए और बहुत सी जो नेचुरल चीज़ें हैं कुदरती गज़ाएँ हैं उससे खाने से हमारा जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो बेहतर रहता है ना कि हम जो आर्टिफिशियल चीज़ें हैं वो खाएँ प्रिज़र्व फूड्स जो होता है जिसे कहते हैं कि ट में जो पैक चीज़ें होती हैं या जो पोली बैग्स में पैक चीज़ें होती हैं तो वो चीज़ें जो है आर्टिफिशियल तरीके से प्रिजर्व की जाती हैं उसके खाने से कोई इतना फ़ायदा नहीं होता लेकिन नुकसान उसके ज़्यादा होते हैं तो हमें नेचुरल लाइफ की तरफ आना चाहिए ताज़ा और फ्रेश चीज़ें खानी चाहिए और इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो इजीली और बहुत सस्ती अवेलेबल हैं तो वो हमें खानी चाहिए ताकि उससे हमारा इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग रहे और हमारा जब जो इम्यूनिटी सिस्टम या दफ़ाई निज़ाम जो है वो बेहतर होगा तो हम बहुत सी बीमारियों से बचे रहेंगे तो ये तो सारी चीज़ें जो है हमें प्रिकॉशंस करना चाहिए अकॉर्डिंग टू आवर डॉक्टर्स जो हमारी डॉक्टर की हदायत है लेकिन हर बॉडी की कंडीशन दूसरे से मुख्तलिफ होती है तो जैसे जैसे भी आपके डॉक्टर्स आपको हदायत दें उसके मुताबिक आप अपनी वज़ा को बेहतर करें ताकि आपकी जो क़वत मुदाफ़त है वो बेहतर रहे अब दूसरी बात जो है वो ये है कि अल्लाह सुबहाना ताली भी हमें ये इस चीज़ की तालीमत देते हैं हमें बताते हैं कि आप जो है मुझे से रमत और करम जो है मांगो मूझी से ही दुआ करो ताकि आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत प्यारी हदीस है जो मैंने जब पढ़ा तो मैंने सोचा कि आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँ और उसके पढ़ने से आप लोग ये जितनी भी अमराज हैं जो कि सडन आ जाती हैं जैसे कि बहुत सी ऐसी अमराज हैं जिसका हमारे वहम गवा में भी नहीं होता और अचानक वो हम पे आ जाती हैं तो इन चीज़ों से बचने के लिए नबी पाला वसलम ने हमें एक बहुत प्यारी दुआ सिखाई है उसको हम पढ़ें तो उसके बहुत से फ़ायदे हैं हमारा बिलीव है कि अल्लाह सुबहाना ताली हर चीज़ को कंट्रोल करते हैं वो हमारी दुआओं को भी सुनते हैं और हमें उससे फ़ायद भी हासिल करने के लिए हमें हुक्म देते हैं कि हम इन चीज़ों पर अमल करें तो वो दुआ ये है ये बुक का नाम है अबू दाऊद उसकी जो हदीस नंबर है वो है फ़ाइव ज़ीरो डबल एट इसको जब मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूँगा और ये बहुत मुख्तसर सी दुआ है ये नबी पा सल्लम ने अपने को बताई कि जो शख़्स सुबह के टाइम तीन दफ़ा ये पढ़ ले और शाम को तीन दफ़ा पढ़ ले तो वो जो आ या जो अचानक बीमारियाँ आ जाती हैं या मुसीबतें आ जाती हैं उससे महफूज रहता है तो ये दुआ है बिसम बसमिल्लम ही शयला देखें इतनी मुख्तसर सी दुआ है अगर सुबह तीन दफ़ा हम ये पढ़ लें तीन दफ़ा शाम को पढ़ लें तो अल्लाह सुबहाना ताला उस पर रहमत करते हुए उनको इन बीमारियों से महफूज़ रखते हैं ये जहन में रखें प्रीकॉशनस एहतियाती तदाबीर ज़रूरी है लेकिन इन सारी चीज़ों का फ़ायदा तब होगा जब हमारा ये बिलीव होगा हमारा ये अकीदा होगा कि हर चीज़ की और हर मर्ज़ की जो शिफा है वो अल्लाह सुबहाना ही देते हैं तो ये दुआ भी हमें अल्लाह तुबी तला से करनी चाहिए और इस दुआ का मफहूम ये है कि मैं अल्लाह के नाम से करता हूँ ये दुआ और अल्लाह सुबहाना ताल से ये मैं उम्मीद करता हूँ कि ज़मीन और आसमान में जितने भी अमराज हैं उन सबकी से मुझे महफूज रख बसमिल्लादी في तो ही ولا في السماء तो ये हमें अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल करना चाहिए हमें हर रोज़ ये पढ़ना चाहिए और वेदर इन्फेक्शन हो या कोई और बीमारी हो या कुछ और अनहोनी चीज़ें हमारी लाइफ में रूनमा हो जाए तो मुख्तसर ये है कि ये हमें अपनी ज़िंदगी में हर रोज़ शामिल करना चाहिए हर रोज़ पढ़ना चाहिए तो इसके अलावा जो है कुरान पाक की तलावत करनी चाहिए कुरान पाक की तलावत करने से आप लोगों के जो दिल हैं उसमें एक कॉन्फिडेंस और नूर पैदा होगा मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब इस पे अमल करेंगे ख़ुद भी अमल करेंगे अपने अहलोयाल अपने अजीज दोस्तों सबको बताएँगे ताकि वो भी इस अमल करके अल्लाह तला का जो अल्लाह तला का जो फ़जल है वो इससे हासिल करें तो अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें हम सब को अल्लाह ताला हर बीमारी से महफूज़ व रहमतुल्लाहि व बरकातहू